जब मैं हाई बोलने वाली तुम हटा रही क्या बोल रही? चीज दिखने में फटा हुआ है तो भाई। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम लोग फिर से बनाने वाले हैं। टेस्टी तो होता तो है नहीं, माँ की यहाँ कुछ टेस्टी नहीं होता है भेड़ की यहाँ किसकी माँ का। सिर्फ वो तीखा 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 इसकी भेड़ की पूरा सुबह सुबह बैठ के वो टट्टी में पूरा एकदम कर क्या रही है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूं पूजा और आज हम बनाने वाले हैं फिर से स्पाइसी नूडल चैलेंज, लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है और ये ट्विस्ट बताएगा हमारा कि हमको पता नहीं था कि ये बहुत बार मतलब पिछले बार जो वीडियोस हैं उसमें बोला गया कि अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। हिकअप चैलेंज कुछ ऐसा कुछ, ठीक है। तो हमको हिचकी चैलेंज किया तो इतना कुछ आइडिया नहीं है कि मतलब होता क्या वो चीज़ है, बट फिर भी थोड़ा बहुत हमको रिसर्च किया तो वहाँ पे यही पता चला कि जो तीखा जो खाना होता है स्पाइसी नूडल्स है, ज़्यादा ही स्पाइसी पानीपुरी वगैरह, तो वही सब मतलब खा के उनको हिचकी वगैरह आता है, तो इसी के लिए हमारा हिचकी देखना है तो जो कि बहुत ही बड़ा ही वियर्ड है। ठीक है, ट्राई करते हैं। तो अभी जो नूडल्स है वो नूडल्स ये है, ठीक है। तो अभी हम इसको पहले कुछ करना कुछ नहीं होता है, इसके अंदर सब कुछ रहता है। वो हॉर्लिक्स वाला जो लिक्विड है वो भी ब्लैक कलर का, और तो से सीजनिंग भी उसमें रहता है, और ये नूडल्स है और इसका भी है। एक्चुअली हमारे पास एक ही प्लेट है। मैंने बस एक ही प्लेट बनाया क्योंकि लास्ट टाइम मेरे को ज़्यादा नहीं फेंकना है, 300 रुपये का है। अबे साले। और गाइस, अगर लास्ट तक हिचकी नहीं आता है प्लीज माफ कर देना। माफ कर देना क्योंकि हमको डुप्लीकेट नहीं आता यार, ऐसा नहीं होता। कैसे करते अगर आया तो आया, नहीं आया तो नहीं आया। है नहीं, कौन सा वाला नूडल्स है वो मैं आपको इस साइड या फिर इस साइड किसी एक साइड पे आपको जरूर दिखाऊंगा, ठीक है। ऊपर दिखा देना, अब हम मुंडी पे दिखा देना, ठीक है वही सही वही कर देंगे। तो शुरू करें, मैं पहले बैठ जाता हूँ। चलो। सो 3 2 रुक ना, इतना भी टेस्टी नहीं है, रुक। ठीक है, बड़ा टेस्टी ना दिखने में तो टेस्टी लग रहा है। पहले माजा का बोतल खोल ले, वरना ज्यादा तीखा लग जाएगा तो फिर खोलते मैं खोल दूंगा। लास्ट टाइम मैंने ही खोला था उससे। इस बार मेरे को सिखाया गया है, लास्ट टाइम मैं बोल रही थी ना लंबा लंबा खा नहीं पाती, तो इस बार मेरे को सिखाया गया है कि इसको गोल गोल करके खाना होता है। क्योंकि मेरे को लास्ट टाइम मेरे को बहुत लोगों ने बोला है कि चीज़ों को पहले काट लेना होता है इसको, मतलब किसी ने नहीं बोला है, मतलब खुद से ही मैंने बोला है, बस सपना है ऐसा कि बहुत लोग बोले। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। कैसा है? मैंने टेस्टी बनाया है वैसे। मैं तो खाना स्टार्ट भी कर दी। नहीं, लास्ट टाइम को याद आ रहा है ना, तो बड़ा खाने में डर लग रहा है मुझे लिटरली। ठीक है, चीयर्स। चीयर्स। बहुत निराश कर देता है ये नूडल्स। दिखा तो है। हाँ? हिचकी इज रियल। जो लोग वीडियो बनाते हैं हिचकी नहीं आती, आने वाला इज रियल। हम लड़के को हिचकी नहीं आता तो मैं बताती है नहीं दीदी वाह दीदी व्हाट इज दिस दीदी। हम नॉर्मल रहते हैं। मैंने थोड़ा सा तीखा करना सीखा है, अब लूंगा थोड़ा सा बड़ा बाइट। ओके, खत्म करना है क्या? पसीना छूट गया भाई। घर को आ रही है, तेरे को नहीं आ रही है?
चैलेंज जीतना है। तीखा लगा दो। बस हवा निकल गई। माँ की आँख। ऐसा टोली खाने के समय तीसरा नहीं लगता है, खाने के बाहर लगता है। ये मारा बहुत टेम्पटिंग है। खाने का बना रहा है। मेरे साथ तो क्या मौसम है। ये क्या है? A few moments later. 2,000 years later. He lost. अभी बहुत खाना खाना सीख लिया ना, तीखा खाना। कुछ भी खाऊंगी बिना पानी के। बहुत ज़्यादा तीखा है, मत खाना। पूरा मुंह ना ऐसे सा जल रहा है। 2,000 years later. आपसे नहीं करना ये सब, आपसे नहीं करना, आपसे नहीं करना। कोई बात नहीं, मैं हार गया। No! ये मतलब वो ऐसा लग रहा अंदर मतलब जल रहा है, पता है? मैं खाऊंगी। मत खाओ पूजा, लिटरल कल अंगारे होगी। पूरा गर्मी में पूरा पसीना छूट रहे थे। गर्मी में तो पसीना ही छूटेगा ना। बरसात वगैरह नाश्ता में तो लगा दो, बरसात के मौसम में खाने का भी मन। ज़्यादा बात नहीं कर सकती, तो बहुत ज़्यादा दुखता है। हो गया चलो 150 रुपया वेस्ट। तो बड़ा वाला जो बाइट खा रहा था ना मैं, बड़ा वाला बाइट खाने के चक्कर में ये यहाँ पे और यहाँ पे लग गया। मेरे को छींक आ गया। तो कभी ये चैलेंज करोगे माजा पीना, लेकिन निकलना नहीं है, मुंह पे रख देना। तोबा थारा मूड खराब कर दिया। नाक से सिगार निकाल रहा तुम्हारा, नाक से पानी निकाल रहा तुम्हारा। हिचकी कुछ नहीं होता, सॉरी, हिचकी कुछ नहीं होता। देखो आपको जो दिखा रहे हैं वो सब गलत है। स्टार्टिंग में थोड़ा सा हिचकी आता है, क्योंकि वो उसके वजह से हिचकी आता है, बाकी हिचकी नहीं आता। स्टार्टिंग में जब खाते हैं ना, फर्स्ट नहीं वाला। जेल में
डेयरी मिल्क भी नहीं है। जोर से बोलो, सुना नहीं देगा। लास्ट टाइम तो फिर भी डेयरी मिल्क था, आज तो डेयरी मिल्क भी नहीं है। बहुत ज़्यादा चल रहा है अजय यार, पता बहुत ज़्यादा चल रहा है। ठीक, थोड़ा सा कम, मैं जल दिया क्या? बस हवा निकल गई। कुछ टेस्ट नहीं मिल रहा है, जल रहा है। तुम इतना खाने किसे बोलो? तो देखो लास्ट टाइम से ज़्यादा खाई मैं। फिर देखेंगे। मैं फेंकूंगा। मैं बता दूं आपको कि चलना कैसा होता है। ये जो टंग है ना, ऐसा लग रहा है ना वहाँ पे किसी ने उसका चमड़ी उधेड़ दिया है और वहाँ पे नमक और मिर्ची पीस के वो कर दिया है, लगा दिया है। अभी मेरा ये एरिया टंग का सेंसलेस। अभी अगर मूवी बंद करता हूँ ना तो वो गर्माहट की वजह से और झाल लग रहा है, मतलब तीखा लग रहा है। झाल पीरो, नेपाली में उसको पीरो बोलते हैं, लग रहा है। चुपचाप से पबजी खेल के सोने वाले थे यार हम लोग। तेरा तो आइडिया था। मत खाओ बे, पेट खराब तो हो गाइस देखो, आज की चैलेंज में हम दोनों ने इक्वली लिया था और देखो विजय बहुत कम खाया, मैंने बहुत ज़्यादा खा लिया। इससे ज़्यादा भी खाने का मन हो रहा है, लेकिन डर भी लग रहा है कि जो झाल अभी भी है और ज़्यादा लगेगा। तो मैं रिस्क नहीं लेती, फिर कल मेरा ऑफिस है, फिर लूज मोशन हो गया तो मेरे ऑफिस का बाथरूम मेरा पोली से बहुत दूर है। मैं पॉटी करके टप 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 करके जाऊँगी। तो आज का वीडियो अभी यही तक मैं एंड कर देते। आज के चैलेंज पे जीती मैं हूँ। अभी जब मैं जीती हूँ तो क्या नेक्स्ट चैलेंज क्या होगा वो मैं डिसाइड कर दूँगी और मेरे पास एक एडवांटेज भी रहेगा। ये सब तो डिसाइड तो हुआ नहीं था। तो अभी मैंने कर दिया, नहीं है ना? हेलो क्या हो? हम मत खाओ, मत खाओ। मेरे पहले अभी पता क्या करने वाला हूँ, ये वाला क्लिप पहले ही डाल दूंगा वीडियो में। अबे साले, नहीं पता। 2 मिनट नहीं टिक पाया यार हम अभी लोग। जो सेटअप किया है हम लोगों ने वो वीडियो से ज़्यादा टाइम लग गया। मैं दिखाऊं आपको सेटअप दिखाता हूँ नहीं आपको। नहीं चलो, क्यों दिखाए, है ना? आप लोग पहले हमारा व्यू ज़्यादा बढ़ा दीजिए, सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिए, फिर देखिए। दिखाएं। आज का वीडियो यहीं तक था, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज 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 लाइक शेयर एंड and- सब्सक्राइब। आई विल से दैट। लास्ट वीडियो में मैं नहीं बोल पाई। लाइक शेयर एंड एंड सब्सक्राइब। मैं कुछ जाहिर सोच के रखा हूँ। प्लीज आपको करना है। और अगर वीडियो पसंद आए तो अपने फैमिलीज के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि उससे क्या होता है ना कि हमको दूसरा वीडियो बनाने में बहुत मोटिवेशन मिलता है। पक्की बात बता रहा हूँ, आज में ये वीडियो हम लोग शूट करने वाले भी नहीं थे। जब देखा कि यूट्यूब में इतने सारे मतलब कमेंट्स आए मेरे हुए फ्रेंड्स, मेरे तो- हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं उन्होंने कमेंट किया, और जो कमेंट किया इतना मुश्किल से उन्होंने टाइप किया, हमारे लिए वो बहुत है। तो हम चाह रहे थे कि हिचकी चैलेंज बनाए, बट आता नहीं है ना हिचकी, और वो स्टार्टिंग में जितना आया स्टार्टिंग में जितना आता है ना वो तीखानेस की वजह से वो स्टार्टिंग में हिचकी आता है, ठीक है। बस इतना ही था, तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो पे।